हाय गाइस, जैसा कि मैंने आपको भी बताया था कि एक ट्यूबलेस टायर पे कील घुसने के बाद सारी हवा निकल जाए तो उसे पंचर पे ना चलाएं। ये कील अभी यहाँ से घुसी थी, देख सकते हैं आप, यहाँ से घुसी थी और इधर आर पार होकर टायर काट दिया है इसने। यहाँ से टायर सारा कट गया है और इसमें अब हम मशरूम पंचर लगा करके इसको ट्यूबलेस ही बनाएंगे। तो जिस भाई को नहीं पता है, ट्यूबलेस टायर कहता है कि पंचर हवा कम होने पर चलाते रहते हैं, तो पंचर पर चलाने के बाद यही हाल होता है। ये कील यहाँ से घुसी थी, ये कील यहाँ से घुसी थी और आर पार होके इधर आ गई है और यहाँ से पूरा टायर काट दिया है इसने। इसको अब हम मशरूम पंचर लगाना पड़ेगा जब ये ट्यूबलेस बनेगा।